यदि किसी को खांसी हो जाए और खांसी इतनी तेज़ हो कि खांसते खांसते उल्टी हो जाए, वोमिटिंग हो जाए और उसमें बहुत सारा कफ निकलता हो, कफ चाहे सूखी कफ हो या गीली हो, खांसी चाहे सूखी हो या गीली खांसी हो, दोनों तरह की खांसी में ये ज़बरदस्त लाभ करता है। या लंग्स में कफ सूख के और कफ बाहर नहीं निकल पा रहा हो जिसके कारण जोरों से खांसी आ रही हो, तो इस तरह की तमाम खांसी में इस औषधि का उपयोग सफलतापूर्वक कर सकते हैं। कंठकारी अवलेह 10 से 15 ग्राम सुबह शाम खाना खाने के आधा घंटा बाद हल्का गुनगुना गर्म पानी से, और इस औषधि के साथ हिमालय की एक कॉफ्लेट सिरप आती है, उसे 10 ml सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लेने से ये हर तरह की खांसी को शीघ्रता से दूर करता है।